सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाएं लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हेल्थ जागरण में। मेरा नाम है भूमिका और अभी आप देख रहे हैं आयुर्वेदिक ज्ञान। दोस्तों, आज हम जानेंगे सर्दी जुकाम के लिए 8 घरेलू उपाय। तो आइए जानते हैं। पहला उपाय, गर्म दूध में 1 से 2 ग्राम पिसी सौंठ मिलाकर अथवा तुलसी के पत्तों का 2 से 10 मिलीलीटर रस एवं अदरक के 2 से 20 मिलीलीटर रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2-3 बार लेने से सर्दी में लाभ होता है। दूसरा उपाय, 5 से 10 ग्राम पुराना गुड़ एवं 2 से 10 ग्राम अदरक मिलाकर खाने से अथवा आधी कटोरी दूध में 2 से 10 ग्राम काली मिर्च और 1 से 5 ग्राम हल्दी उबालकर देने से सर्दी में लाभ होता है। तीसरा उपाय, शरीर ठंडा होने पर बिना छिलके के भुने चने का पाउडर एवं सौंठ का पाउडर सूखा सूखा घिसने पर शरीर में गर्मी आती है। चौथा उपाय, नींबू का रस गर्म पानी में मिलाकर रात को सोते समय पीने से सर्दी मिटती है। पांचवा उपाय, रात के समय नित्य सरसों का तेल या गाय के घी को गुनगुना गर्म करके नाक द्वारा 1-2 बूंद लेने से नज़ला जुकाम नहीं होता है व मस्तिष्क स्वस्थ रहता है। छठा उपाय, बड़ के कोमल पत्तों को छाया में सुखाकर कूटकर पीस लें। आधा लीटर पानी में 1 चम्मच चूर्ण डालकर काढ़ा बनाएं। जब चौथाई पानी शेष बचे तब उतार कर छान लें और पिसी मिश्री मिलाकर गुनगुना करके पिएं। यह प्रयोग दिमागी शक्ति बढ़ाता है व नज़ले जुकाम में भी लाभदायक है। 7वां उपाय, सर्दी के कारण होता सिर दर्द, छाती का दर्द एवं बेचैनी में सौंठ के पाउडर को पानी में डालकर गर्म करके पीड़ा वाले स्थान पर थोड़ा लेप करें। सौंठ की डली डालकर उबाला गया पानी पिएं। सौंठ का चूर्ण शहद में मिलाकर थोड़ा थोड़ा रोज चाटें। भोजन में मूंग, बाजरी, मेथी एवं लहसुन का प्रयोग करें, इससे भी सर्दी मिटती है। 8वां उपाय, पुदीने का ताज़ा रस भी कफ सर्दी में लाभदायक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल हेल्थ जागरण को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। धन्यवाद।